लक्ष्मीपुर वासियों ध्यान दें, 2 मई को आपके मोबाइल पर अचानक तेज सायरन बज सकता है, लेकिन घबराइए मत। ये कोई खतरा नहीं है, बल्कि सरकार का एक टेस्ट है। नए डिजास्टर अलर्ट सिस्टम की जांच की जा रही है। इस टेस्ट के जरिए भविष्य में बाढ़, भूकंप या किसी बड़े खतरे की स्थिति में आपको तुरंत सूचना मिल सकेगी। आपके फोन पर सायरन के साथ एक मैसेज भी आएगा। अगर ऐसा हो तो बिल्कुल पैनिक न करें। ये सिर्फ एक ट्रायल है, आपकी सुरक्षा के लिए। इस जानकारी को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें।